उन्हें लगता है सब ठीक है, चेहरे पे रौनक जो है मेरे। खामोश हूं, कोई वजह नहीं पूछता। अंधेरा है घर, कोई ला दो सवेरे। अंदर है कुछ कुछ अजीब सा मन, किस किस से लड़ूं, कौन है दुश्मन। कोशिश कर चुका मैं लाख समझाने की, पर वो जिद पे अड़े हैं मेरी लाश सजाने की। गलती मेरी थी, मैं मानता हूँ, अब तो माफ करो, मैं माफी भी मांगता हूँ। मेरा दम घुटता है वहां, नहीं रहा जाता। तुम समझने की कोशिश करो, मुझे कुछ समझ नहीं आता। तुमने कहा था मुझसे कि मुझे खुश देखना चाहते हो, अब क्या हुआ? अब क्यों खुद ही मुझे पल पल मार रहे हो? मुझे वक्त चाहिए थोड़ा सा, मैं वो कर दूंगा जो किसी ने नहीं किया। वादा है मेरा, रिहा कर दो। तुम्हें मुझ पे इतना भी भरोसा नहीं क्या? मैं सोता नहीं हूं आजकल रात को भी, आंखों से आंसू भी देखे नहीं होंगे कभी। छुप छुप के रोया मेरी परेशानी छुपा के, हर चेहरे के आगे थक चुका मुस्कुरा के। मैंने इतनी हिम्मत से आके सब कुछ तो बता दिया था। मुझे लगा था तुम सब समझ जाओगे और मेरा साथ दोगे ना। मुझे लगा था तुम्हें मेरी फिक्र सबसे ज्यादा है, पर उस दिन पता चला कि ये समाज तुम्हारे लिए मुझसे पहले आता है। जिद करी तुमने भी, मैंने भी काफी जिद करी। मैंने मेरी हालत जाहिर की, कितनी दफा तो उफ करी। थोड़ा समझाने के बाद मुझे लगा मेरी बात पे गौर करोगे। हर बार मेरी उम्मीद से अलग हो तुम, हर बार ही कुछ और करोगे। मैं साथ नहीं मांग रहा, मैं वक्त मांग रहा था। मुश्किल इसमें क्या था, कौन सी जन्नत मांग रहा था। मैं टूटा था उस दिन काफी, जो बेवजह की सजा दी। वैसे खुद भी तकलीफ होगी बाद में, अभी तो मैं ही झेलूंगा। आज आंसू मेरे दिखे नहीं, कल को खुद अपनी गलती का पछतावा तो होगा। जंग का मैदान बना हुआ है, कौन जीतेगा कौन हारेगा। फिलहाल खुद से लड़ रहा हूं, कब से नहीं पता। मैं आज भी तुम्हारे बारे में लिख रहा हूं कि तुम्हारा चेहरा किसी गजल सा है। जब तुम पलके ऊंची करती हो तो वो किसी मुकम्मल शेर से लगते हैं, और होठ मक्ते की तरह जिस पे हक सिर्फ शायर का है। मैं वही शायर बनना चाहता हूं, पर तुम्हारी तारीफ में मैं इससे ज्यादा लिख नहीं पाता कि झरने भी प्यासे हो जाते हैं जब तुम अपनी भीगी जुल्फे झटकती हो। तुम्हारी नाक की बनावट पे भगवानों में आज भी एक मिसाल कायम है। बहक जाती है वो हवा भी जो तुम्हारी उंगलियों के बीच से होके गुजरती है, और मेरे दिल की धड़कन की अगर कोई आवाज होती तो बिल्कुल तुम्हारे झुमके के खनक की तरह सुनाई देती। और तुम्हारी आंखों में एक ब्रह्मांड बसा है जिसका मैं एक छोटा हिस्सा बनना चाहता हूं। एक सितारा ही सही जिसकी रोशनी उसके जाने के बाद भी तुम्हारी जहनियत में रहे। मुझे तारीखें याद नहीं रहती, पर तुम्हारी सारी हरकतें याद है। जैसे सच सवरकर जब तुम आईने के सामने खड़ी हो जाती थी तो खुद को देखने के बहाने मेरी तरफ देखा करती थी, एक तारीफ की उम्मीद में, जो मैं नहीं करता था। फिर तुम पलटकर मुझसे कहती कि कैसी दिख रही हूं मैं, तो मैं कहता बहुत सुंदर। तो ये बिना पूछे नहीं बता सकते थे तुम? क्यों बताता? सुंदर तो तुम्हें सब कह देते, पर जिस भोलेपन से तुम वो सवाल मुझसे पूछती हो वो हर किसी के नसीब में नहीं आता। जब तुम नाराज होके किसी कोने में बैठ जाया करती थी तो मैं जानबूझकर बेवकूफी वाली हरकतें करता था, जिसकी वजह से तुम्हारे होठों पे एक आधे चांद की मिसल एक मुस्कान आ जाती थी और मेरे दिल में ईद बन जाती थी। तुम हर चीज संभाल के रखा करती थी। वो मूवी की टिकटें जो हमने साथ देखी थी, फिर वो तोहफे जो मैंने तुम्हें दिए थे, शायद मेरी एक आध दो कमीज भी रख देती अगर डब्बा बड़ा होता तो। पर मैं कुछ संभाल के नहीं रख पाया, ना चीजों को ना तुम्हें। पर मैंने तुम्हें पूरा का पूरा खुद में समेट के रखा है।
अपने मन मुताबिक तुम्हारे साथ जी लेता हूँ फिर से। तुम्हारे बचपने पे आज भी हंस देता हूँ, तुम्हारी कहानियों को उतने ही प्यार से सुनता हूँ। हाँ, तुम्हारे कुछ फैसले जिन पे आज भी नाराज बैठा हूँ, और कभी कभार तुम्हारी गोद में सो लेता हूँ, इसी बहाने नींद आ जाती है। मैं आज भी सोचता हूँ कि काश मैं हमारी लकीरों को बांध पाता तो हम उसकी गांठ पर हमारा घर बना लेते। पर जब हमने ये कोशिश की तो बीच में 1 इंच का फासला रह गया, जो हमारी गलत फहमी और गलत फैसलों का था। उस फासले को भरने में अब एक जिंदगी निकल जाएगी। खैर, मैं आज भी तुम्हारे बारे में लिख रहा हूं।